नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपनी फार्मेसी चैनल पे, जहाँ पे हम करते हैं मेडिसिन्स का रिव्यू। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हम आपको मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी ऐसे ही देते रहें। तो आज जो हमारे पास मेडिसिन है वो एक स्वालिन कफ रेमेडी है। अगर आपको खांसी जुखाम जैसी तकलीफ़ है या समस्या है तो आप इस टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। ये टैबलेट आपको एक कैंडी के फॉर्म में देखने को मिलेगी, जिसकी एमआरपी प्राइस 4 रुपये होगी। और बात करें हम इस टैबलेट की स्वालिन, तो इसे मैन्युफैक्चर करते हैं हमदर्द वाले, जो कि एक आयुर्वेदिक औषधि बनाने में काफ़ी मानी जानी कंपनी है। तो स्वालिन टैबलेट जो है वो जो हल्की फुल्की खांसी जुखाम सर्दी या हल्का फुल्का गले में दर्द, इन सभी समस्याओं का बहुत ही अच्छा इलाज है। ये आपको 4 रुपये की एमआरपी पे मेडिकल स्टोर्स पे मिल जाएगी। तो खांसी, गले में दर्द, गला ख़राब होना या सर्दी, इन सभी चीज़ों में ये टैबलेट ली जाती है। तो चलिए हम इसको खोल के दिखाते हैं आपको कि आपको ये देखिए, आपको एक ही पैकेट में 4 टैबलेट देखने को मिलेंगी। ये देखिए, जो कि गोल कलर के फॉर्म में होगी। और जब इसको आप ओपन करेंगे तो एक सुगंध सी आएगी आयुर्वेदिक औषधि की। तो आप इस टैबलेट का यूज़ करें और बताएं कि आपको ये जानकारी पसंद आई या नहीं आई। कमेंट बॉक्स में आप लिख के बताएं। तो ये थी जानकारी स्वालिन टैबलेट की। तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।